Hello friends, welcome to the series of lecture. This is the 22nd lecture of IPC and we are dealing with the section kidnapping and we would study it further. So last lecture mein jo humne choda tha, usko aaj hum continue karenge. Before starting, let me introduce myself. I am Advocate Gaurav Singh, advocate at Delhi High Court and Supreme Court, also a legal consultant and providing online and offline coaching. And for getting updated notes and for consultation, you could mail me on this email ID. Okay, I am also an educator at an academy. And this video is for teaching and social purpose and not for advertisement. So we are studying section 361, that is kidnapping. Kidnapping from lawful guardianship. Whoever takes or entices any minor under 16 years of age, if a male. तो एज मेल के लिए 16 ईयर दे रखी है और अंडर 18 ईयर ऑफ एज इफ ए फीमेल फीमेल के लिए 18 ईयर दे रखी है और एनी पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड या फिर कोई अनसाउंड व्यक्ति आउट ऑफ कीपिंग ऑफ द लॉफुल गार्जियनशिप गार्जियन ऑफ सच माइनर और पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड विदाउट द कंसेंट ऑफ सच गार्जियन ओके इज सेड टू किडनैप सच माइनर और पर्सन फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप That is next element is there must not be consent of the guardian. Okay. Or other elements of kidnapping is that it is a strict liability. Okay. So explanation what explanations is the word lawful guardian in this section include any person lawfully entrusted with the care or custody of such minor or other person. This is the meaning of lawful guardian. कोई भी व्यक्ति इस section में वो इंक्लूडेड होगा जो लॉफुली इंटरेस्टेड हो मतलब विश्वसनीय कि वो माइनर या फिर किसका अनसाउंड व्यक्ति का केयर करने के लिए और कस्टडी के लिए विश्वसनीय हो सच माइनर और अदर पर्सन व्हाट डज द एक्सेप्शन ऑफ दिस सेक्शन से दिस सेक्शन डज नॉट एक्सटेंड टू द एक्ट ऑफ एनी पर्सन हु इन गुड फेथ द मीन्स द एलिमेंट गुड फेथ इज नेसेसरी बिलीव्स हिमसेल्फ टू बी फादर और एन इलेजिमेट चाइल्ड of an illegitimate child ठीक है जो व्यक्ति अपने आप को पिता समझता हो किसी नाजायज बच्चे का और who is in good faith believes himself to be entitled to lawful custody या फिर कोई अपने आप को ये समझता हो कि इस व्यक्ति की मैं lawful custody का हकदार हूँ unless such act is committed for an immoral or unlawful purpose तो उस व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य मीन्स उस व्यक्ति द्वारा ले जाया गया बच्चा या अनसाउंड व्यक्ति हमारा किडनैपिंग के अंडर इस सेक्शन में नहीं आएगा जब तक वो उसने वो कार्य किस पर्पज से के लिए ना किया गया हो किसी इमोरल पर्पज के लिए या फिर अनलॉफुल पर्पज के लिए ना किया गया हो सो इन द लास्ट लेक्चर वी हैड ऑल्सो सीन दैट टेक्स और एंटाइसेस एलिमेंट्स एज क्या होगी हमारी फीमेल के लिए अंडर 18 मेल के लिए अंडर 16 और अनसाउंड व्यक्ति के लिए तीन के लिए ये एलिमेंट 361 ठीक है आउट ऑफ कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियन विदाउट द कंसेंट ऑफ ठीक है विदाउट कंसेंट होना चाहिए आउट ऑफ कीपिंग दीज आर द एलिमेंट्स दैट इज टेक्स एंटाइसेस तो दीज आर द पर्संस फॉर हुम 361 अप्लाई विदाउट द कंसेंट ऑफ द लॉफुल गार्जियन and take out of the keeping of lawful guardianship means here not required in this section because it is a case of strict liability so in this section unsound person of unsound mind is of any age kisi bhi age ka ho sakta hai uske liye kidnapping hogi okay now let's see what is the purpose what is the rationale behind this section that the strict liability is imposed for this The purpose of 361 is to protect the interest of the child and also the rights of the lawful guardians. Okay. So interest child ka or rights guardians ke. If mens rea is required to be proved, then it will result into the accused avoiding the liability in most of the cases. So agar mens rea agar prove karne ke liye hamara जरूरी रखा होता तो एक्यूज क्या करता अवॉइड करता लायबिलिटी को अपनी को मोस्ट ऑफ द केसेस एंड दैट विल डिफीट द वेरी पर्पस ऑफ द सेक्शन 361 ऑफ आईपीसी
Hence, it is a case of strict liability and no mens rea is required to be proved. Okay. Now, let's see again the explanation. The word lawful guardianship in this section include any person. So, yahan pe jo lawful guardianship any person ki baat kar rahe hain, it is not restricted to only to the parents of the that child or unsound person. ठीक है, तो उसी प्रकार से अगर कोई हॉस्टल में रखता है अपने बच्चे को, तो वहां पे वो हॉस्टल वार्डन दैट इज द लॉफुल गार्जियन और टीचर्स आर द लॉफुल गार्जियन. अगर किसी रिलेटिव के पास ले जाते हैं तो देन दोज रिलेटिव्स आर द लॉफुल गार्जियन ऑफ दैट चाइल्ड और अनसाउंड पर्सन. ठीक है, सो इट वुड वेरी फ्रॉम सिचुएशन टू सिचुएशन. तो उसी तरीके से चेंज होता रहेगा. तो एक्सेप्शन में और देखते हैं, दिस सेक्शन डज नॉट एक्सटेंड टू एनी पर्सन हु इज इन गुड फेथ. सो गुड फेथ का एलिमेंट जो है वो खाली इस केस में जो फादर ऑफ एन इलिजिमेट चाइल्ड, इधर उसको शो कर सकते हैं गुड फेथ का. अदरवाइज इट इज इमेटेरियल इन अदर केसेस. अदर केसेस में जो एलिमेंट गुड फेथ का है वो इमेटेरियल है, खाली इस केस में फादर ऑफ एन इलिजिमेट चाइल्ड के लिए ये मेटेरियल है. नाउ लेट्स सी द एलिमेंट्स टेक्स और एंटाइसेस. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ टेक्स? व्हेनेवर ए पर्सन इज टेकिंग एनी चाइल्ड और अनसाउंड पर्सन विद हिम with using force or without using force, it is not necessary that the using of force is there. When a person is taking a person child or unsound person then it is called takes without permission. ठीक है, तो उधर force की कोई जरूरत नहीं है कि force उसने use किया हो. Without force भी it is called taking. And now we see what is the meaning of entices. Entices means to lure. Here a person is not taking him, a child or unsound person physically or forces him to come with him. He just done an act, a kind of act by which the child or unsound person lured and itself by his own came to that person. Then it will also come under this section and also called kidnapping. So R versus Prince में हमने देखा था, केस देखा था R versus Prince kidnapping के लिए, उसको और revise कर लेना, पढ़ लेना. And now we discuss the elements taking or enticing. Taking or enticing. To take means to carry the child along. It is not necessary that force should have been used. The child can be taken with force or even without force. To entice means to attract or to lure the child. The accused should have done or said something which has attracted the child to come to the accused, to his own, apne aap se aane. Here the previous conduct of accused become relevant to examine as to whether the accused had actually lured the child. ओके, तो यहाँ पे उसका प्रीवियस कंडक्ट देखा जाएगा एक्यूज्ड का. एग्जांपल ले लेते हैं, चाइल्ड किसी पेरेंट्स के द्वारा परेशान किया जाता था. ही हैज गिवन सफरिंग्स और इल ट्रीटेड. ठीक है, बाय हिज पेरेंट्स दे फोर्स हिम टू स्टडी एंड इन. ठीक है, उसको मार रपीटा करते थे, जबरदस्ती किया करते थे पढ़ने के लिए. उसका मन नहीं था पढ़ने में और इवनिंग में वो पार्क वगैरह में जाता था वो बच्चा. ही यूज टू गो टू द पार्क एंड पार्क में उसको ए से मुलाकात होती है. ठीक है, ए लियोर हिम, ए उसको लालच देता है या फिर बोलता है कि ए को बताता कि मेरे मम्मी पापा ऐसे मारते पीटते हैं मेरे को, जबरदस्ती करते हैं पढ़ने के लिए. तो ये बोलता है उसको, अच्छा अगर ऐसा करते हैं तुम्हारे मम्मी पापा, अगर तुम मेरे बच्चे होते या मेरे साथ होते तो दैट इफ ही वुड with him then there is no need to study. ठीक है, तो एक दिन क्या करता है बच्चा, क्या करता है पार्क में जाता है तो उधर एड्रेस ले लेता है ए का. एंड वन डे ही गो टू एज एड्रेस. ठीक है, उसके घर पहुंच जाता है. इट इज रिजल्ट ऑफ किडनैपिंग. तो वो किडनैपिंग होगा. क्यों होगा? क्योंकि जो उसका पास्ट कंडक्ट है, एक है उसने लालच दिया कि अगर तुम मेरे बच्चे होते या मेरे साथ रह रहे होते तो मैं तुमको पढ़ने के लिए नहीं बोलता, और मेरे घर तो खेलने के लिए इतनी चीज़ें हैं और खाने पीने के लिए काफ़ी सामान है. तो
इस तरीके से तुमको परेशान नहीं होती, तो उसने क्लियर किया उसको. ओके, तो वी कैन कोड अंडरस्टैंड दिस बाय दिस वे कि कोई भी पेरेंट्स के साथ या फिर कोई गार्जियन के साथ कोई अनसाउंड या फिर चाइल्ड होता है हमारा, तो उसकी एक सीमा होती है कि वो उसके दायरे में है. अब कोई पार्क में गया, कोई बच्चा, हालांकि माँ उसकी वहाँ पर नहीं है, तो उसने जो पार्क है उसमें ही खेलने की इजाज़त है उसको, ठीक है. तो उधर खेल रहा है, कोई व्यक्ति उसके पास बैठा हुआ है तो उधर उसको खिला रहा है, तो देन इट इज़ नॉट किडनैपिंग. वाई? बिकॉज पार्क में तो वो बच्चा खेल ही रहा है, उसको लियर कर रहा है या फिर कुछ करता है, देन इट इज़ नॉट किडनैपिंग. क्यों? बाउंड्री ऑफ गार्जियनशिप जो कीपिंग है बच्चे की पेरेंट्स ने दी है उसके अंदर ही है, या फिर घर के अंदर किसी जगह पे या फिर रेलवे स्टेशन पे जाते हैं तो वो एक दायरे में खेलते हैं, देन इट इज कीपिंग. तो उधर कुछ हो, बट जब वो उसकी कीपिंग अपने उसके दायरे से, अब ये हर जगह सिचुएशन सिचुएशन वेरी होगी, कीपिंग उस दायरे से बाहर अगर कोई ले जाता है, टेक्स अवे टुक हिम कीपिंग, तब किडनैपिंग हो जाएगी. या फिर कोई ल्योर कर लेता है उसको और वो अपने आप से उसके साथ चला जाता है एंटाइसमेंट में, देन उस किससे, उस कीपिंग से बाहर, देन इट इज द किडनैपिंग. नाउ लेट सी द एलिमेंट कंसेंट. द कंसेंट ऑफ गार्जियन मे बी एक्सप्रेस और इम्प्लाइड. तो जो कंसेंट वर्ड है हमारा, दोनों चीज के बारे में बात कर रहा है, जो एक्सप्रेसली कंसेंट दी जाती है गार्जियन द्वारा या इम्प्लाइडली. द प्रोसिक्यूशन हैज टू प्रूव दैट द प्रोसिक्यूशन को क्या प्रूव करना पड़ेगा, दैट द एक्यूज डिड नॉट हैव एदर एक्सप्रेस कंसेंट और इम्प्लाइड कंसेंट. अगर एक भी ये प्रूव करने में नाकाम हो गया, देन इट इज नॉट ए केस ऑफ किडनैपिंग अंडर 360. ओके, वेन एवर देयर इज एक्सप्रेस कंसेंट टू टेक द चाइल्ड टू ए पर्टिकुलर प्लेस, हेयर वेन वी आर टॉकिंग अबाउट चाइल्ड, देन इट ऑल्सो इंक्लूड अनसाउंड. ठीक है, टू ए पर्टिकुलर place there may be certain incidental acts which are natural and which the accused may be required. ठीक है, जो natural है, incidental act है कुछ जो natural है, and which the accused may be required, जिनको accused की जरूरत, to do in the course of doing that act which is permitted by the guardians, that is for which the express consent was given by the guardians. ठीक है, the doing of these natural incidental acts may be permissible as an implied consent. जो natural incident, जो incidental होते हैं, जो एक कार्य करने के लिए उसको permission मिली और उस दूसरे कार्य उस पर incidental होते हैं, उसको उन कार्यों को हम कराने के लिए क्या माना जाएगा, implied consent मानी जाएगी, ना कि उन कार्यों के लिए यह माना जाएगा कि उसने kidnapping की है. जैसे कि एक driver है हमारा और driver को बच्चे को ले जाने की और स्कूल ले जाने की और स्कूल से लाने की परमिशन दी गई है गार्जियंस द्वारा, बट ड्राइवर क्या करता है, रास्ते में अगर पेट्रोल खत्म हो जाता है, थोड़ा दूर है पेट्रोल पंप, दूसरी डायरेक्शन में ले जाकर पेट्रोल डलवाता है, तो उधर की परमिशन तो नहीं है, बट इट इज कंसिडर टू बी इम्प्लाइड कंसेंट. वाई? इट इज नेचुरल एंड इंसिडेंटल, कि अगर पेट्रोल नहीं होगा गाड़ी में तो फिर वो लेके कैसे जाएगा. ओके, उसी तरह के से किसी नौकर को पार्क में ले जाने की परमिशन है, किसी बच्चे को पार्क में खिलाने की, तो अगर एक देखा जाएगा कि भाई किस पार्क में लेके गया, अब पास वाला पार्क है कोई, तो उधर लेके जाने के लिए बोला था वो गार्जियंस ने, वो दूसरे वाले पार्क में लेके गया, तो अब उधर दूसरे वाले में लेके गया, गार्जियंस को आके बताया मैं उस वाले पार्क में गया, उधर गार्जियंस ने ऑब्जेक्शन नहीं उठाया, तो बाई द टाइम तो उसका पास्ट कंडक्ट देखा जाएगा कि उसको रोका था या नहीं रोका था. अगर स्ट्रिक्टली प्रोहिबिट कर दिया था उसके बाद क्यों लेके गए, डाटा फटका रहा था, देन इट वुड बी कम अंडर दिस सेक्शन, अदरवाइज नॉट. कि भाई क्योंकि पास्ट कंडक्ट से देखा जाएगा कि उनको इम्प्लाइड कंसेंट मिल गई थी, एंड इट वुड कंटिन्यू फॉर द फ्यूचर. ठीक है, जब तक उसको रोका नहीं जाता. अब उसी प्रकार से पार्क में खिलाने लेके गया किसी बच्चे को कोई नौकर, और उधर बच्चे को प्यास लग गई या फिर भूख लग गई, तो उधर से किसी इधर कोई ठेले वाला या दुकान है, शॉप है, तो उधर खिलाने के लिए बच्चे को ले गया, तो उसकी परमिशन नहीं थी, बट दैट इज नेचुरली इंसिडेंटल. ठीक है, इंसिडेंटल एक्ट है, तो उसके उस एक्ट के लिए भी उसको किडनैपिंग नहीं माना जाएगा, इवन दो इट इज आउट ऑफ द कीपिंग. कीपिंग क्यों? क्योंकि उसने खाली उस चीज के लिए परमिशन दी थी, प्लेग्राउंड के लिए.
अब उसी प्रकार से अगर कहीं आतंकवादी हमला हो जाता है और बच्चे को ग्राउंड में लेके गए और उसको बचाने के लिए वो क्या करता है, क्योंकि जब भी इंस्ट्रक्शन देता है कुछ किसी सर्वेंट वगैरह को, तो बोलते हैं कि ध्यान रखना और ढंग से ले जाना, ठीक है, और सेफ, बी सेफ एंड कम सेफ, तो इस तरीके के कुछ डायरेक्शन देते हैं। तो आतंकवादी घटना हुई और उधर बच्चे को बचाने के लिए वो नौकर क्या करता है, कहीं दूर 4-5 किलोमीटर भाग जाता है अनदर डायरेक्शन में, जिससे कि उसकी जान बचा सके। देन इट इज ऑल्सो इंसिडेंटल एंड नेचुरल, ठीक है, फॉर दैट ही वुड नॉट बी कंसिडर टू दैट ही किडनेप्ड दैट चाइल्ड, बट इन दो सिचुएशंस ऑल्सो वी वुड सी द सर्कमस्टेंसेस। नाउ लेट्स सी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ आउट ऑफ कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियन। तो इसका मतलब देखते हैं, जो वर्ड यूज हुए आउट ऑफ कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियन 361 में, आउट ऑफ कीपिंग ऑफ द लॉफुल गार्जियन, सो इट मीन्स, कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं हम, फिर उसके बाद देखते हैं वॉट इट मीन्स। के कोई बच्चा है, उसको परमिशन दी है किसी व्यक्ति को, सर्वेंट वगैरह को, कि जाओ इसको पार्क में खिला लाओ या फिर कुछ, तो देन इट मीन्स इट इज कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियन, वो पार्क के अंदर, तो लॉफुल गार्जियन। तो अगर उसमें देखा जाएगा कि इम्प्लाइड कंसेंट है, तो अदर जगह पे भी वो कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियन से, देन इट इज ऑल्सो इन द कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियन से, वेयर एवर द पर्सन टेकिंग दैट चाइल्ड विद द कंसेंट इम्प्लाइड और एक्सप्रेस, ठीक है, तो वो माना जाएगा कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियनशिप में है। अब कोई व्यक्ति है, जैसे मान लेते हैं हम किसी व्यक्ति का बच्चा है, ए का बच्चा है, ए का चाइल्ड है सी, ठीक है, अब वो विदाउट उसके परमिशन मार्केट भी चला जाता है, ठीक है, अगर गर्ल चाइल्ड है बिलो एज ऑफ 18 एंड अदरवाइज 16 अनसाउंड है, तो फिर किसी भी एज का, ठीक है, तो वो अगर मार्केट चला जाता है, देन इट वुड बी कंसिडर कीपिंग ऑफ द लॉफुल गार्जियनशिप, कि उसकी गार्जियनशिप में। अगर पार्क चला जाता है अकेला, तब भी वो कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियनशिप, मतलब अपने आप कहीं पे भी वो जाता है घूमने के लिए विदाउट क्लियरिंग या फिर किसी के उठाने पर, देन इट इज द लॉफुल कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियनशिप, जहां उसको अंदेशा है ए को कि भाई मेरा बच्चा यहाँ पे जा सकता है, मार्केट जा सकता है, पार्क जा सकता है, वीडियो गेम खेलने के लिए बाजार जा सकता है, किसी पड़ोसी के घर जा सकता है, और उसने कंसेंट दे रखी है, या फिर कोई भी ऐसी जगह जहाँ पे वो गया बच्चा, ठीक है। अब इसमें एक एग्जाम्पल देख लेते हैं कि एफ कोई फादर है, उसका सन है एफ एस, ठीक है, एफ एस सन है उसका, अब ये इसका अपार्टमेंट है, उसके साथ वाले अपार्टमेंट में इधर वॉल है, इधर वॉल के साथ वाले अपार्टमेंट में कोई व्यक्ति है जो पड़ोसी, तो अब कोई छोटा बच्चा होता है तो उसको टॉफी चॉकलेट साइड वाले अपार्टमेंट वाले दे देते हैं कभी, तो उसी प्रकार से ये व्यवहार करता था। ओके, तो जब भी वो आता था बोलता था एफ एस को, आ जाओ मैं तुम्हारे लिए चॉकलेट लाया हूँ, आ जाओ तुम्हारे लिए कुछ और खाने के लिए लाया हूँ, आ जाओ मैं तुम्हारे लिए गेम लाया हूँ खेलने के लिए, तो बच्चा वो उधर से अपार्टमेंट में उसके में आ जाता था, और उधर जो वो उसका खिलाता था या फिर उसको खेलने के लिए सामान देता था, देन इट इज विद द कंसेंट ऑफ एफ फादर, देन दिस मे बी एंटाइसमेंट बट नॉट द एंटाइसमेंट फॉर द पर्पज ऑफ 361, वाई, बिकॉज इट इज विद द कंसेंट ऑफ द एफ। बट उसी कंडीशन में, जैसे एफ एस ऑफन गोज टू एज हाउस एंड एफ नो इट इज यूजुअल एंड नॉट आउट ऑफ रीच, ठीक है, ये आउट ऑफ कीपिंग नहीं माना जाएगा, एंड कंट्रोल ऑफ गार्जियन, क्योंकि ये डायरेक्ट इट इज इन द रीच ऑफ द गार्जियन एंड अंडर द कंट्रोल ऑफ गार्जियन, वेदर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, ठीक है। बट एक दिन क्या होता है, वो उसको बुलाता है, ए एफ एस को, आओ मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए लाया हूँ, वो चला जाता है, डे एंड ही क्लोज एफ एस इन ए रूम बाय टेपिंग हिज माउथ एंड, ठीक है, उसके मुंह बांध देता है और उसका हाथ बांध के उसको किसी बॉक्स में बंद कर देता है, एक बॉक्स है उधर उसके घर में, उसमें बंद कर देता है, ठीक है, तो नाउ इट वुड बी कंसिडर्ड टू बी किडनैपिंग, वाई, बिकॉज इवन दो उसको पता है कि भाई उसके घर में और सारी चीजें जो एफ है उसने परमिशन दे रखी है घर में, तो हालांकि उसने घर में ही रख रखा है पर बॉक्स में रख रखा है, तो आउट ऑफ, बट ही इज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली नॉलेज में नहीं है उसके में,
कि किस चीज के लिए, कि किधर है वो बच्चा, ठीक है, एंड किसके कंट्रोल में। जैसे ही उसको ये पता पड़ता है, अब बच्चे को ढूंढने जाएगा कि उसके भाई इंटेंशन है, तो उसको ये पता नहीं है किसके किसके कंट्रोल में है। अगर उसको पता है देन इट मे बी, बट जब क्या कहते हैं बॉक्स के अंदर है और सच काइंड इंटेंशन है, देन दैट टाइम इटसेल्फ इट वुड बी कंसीडर्ड दैट द एफ एस इज आउट ऑफ कीपिंग ऑफ द लॉफुल गार्जियनशिप। व्हाई? बिकॉज जो एफ ने कंसेंट दिया है ए के पास जाने के लिए, वो खाली उस चीज तक के लिए है कि भाई उसके पास जा रहा है, खेल रहा है, बाकी का ना, कि उसको उसके साथ इल्ट्रीट वगैरह करने के लिए। ठीक है, तो जैसे ही कुछ अननेचुरल या फिर अनएक्सपेक्टेड एक्ट होता है, देन इट वुड बी कंसिडर्ड आउट ऑफ कीपिंग ऑफ द लॉफुल गार्जियनशिप ऑफ, देन इट वुड कन्वर्टेड टू किडनैपिंग। ठीक है, इवन दो द प्रेमाइसेस आर द सेम वेयर ही इज और चाइल्ड इज कैप्ट, बिकॉज इन दिस एग्जाम्पल उसको बच्चे का पता तो है कि भाई उसके फ्लैट में है, बट जैसे ही उसको बंद कर दिया, बॉक्स में बंद कर दिया, कमरे में बंद कर दिया, देन इट वुड बी द चाइल्ड इज आउट ऑफ द रीच एंड कंट्रोल ऑफ द गार्जियन, सो इट इज फॉल अंडर द किडनैपिंग 361। एंड हियर द किडनैपिंग इज बाई द एंटाइसमेंट बाई ल्योरिंग द चाइल्ड। नाउ लेट सी अ केस एस वरदराजन वर्सेज स्टेट ऑफ मद्रास, 1965 सुप्रीम कोर्ट का केस है। दिस इज VARDARAJ। ओके, लेट्स सी व्हाट आर द फैक्ट्स ऑफ दिस केस। इसमें एक ये व्यक्ति होता है क्यू, उसका घर इस साइड, बीच में वॉल होती है, विक्टिम का घर दिस साइड, एंड हर नेम इज सावित्री। ओके, तो सावित्री नाम की एक लड़की होती है, वो इस घर में रहती है और एक्यूज इस घर में रहता है। तो सावित्री टॉक टू ए, ठीक है, सावित्री ए से बात करती रहती है। अब ये किसी को नहीं पता व्हाट सी इज टॉकिंग टू ए, बट सी इज इन रूटीन टॉकिंग टू ए, एंड हर सिस्टर डिनाइड टू टॉक टू ए, एंड हर फादर ऑल्सो डिनाइड टू टॉक टू ए। तो सावित्री के बहन बड़ी और पिताजी दोनों मना करते हैं कि ए से बात ना किया करें, या लोगों से किसी से बात ना करें। ओके, पर वो मानती नहीं है, फिर भी वो बात करती रहती है ए से। तो परेशान होकर उससे उसके पिताजी क्या करते हैं, फादर टेक सावित्री टू अंकल साहब, अंकल के घर पे छोड़ देते हैं उसको, एंड एक्सप्रेसली प्रोहिबिटेड। दिस क्लियर फैक्ट्स ऑफ द केस कि एक्सप्रेसली प्रोहिबिटेड स्ट्रिक्टली टू नॉट टू लीव होम एंड नॉट टू मेक एनी फोन कॉल। सावित्री से मना कर देते हैं कि ना तो वो किसी को फोन करेगी और ना घर छोड़कर जाएगी। ओके, तो एक दिन क्या होता है इसमें, वन डे सावित्री कॉल्ड ए, ए को कॉल करती है, एंड अब ये प्रूफ हो जाता है फैक्ट से, वो कॉल डिटेल वगैरह निकलती है कि किसने फोन किया किसको। तो इट इज द फोन कॉल मेड बाय सावित्री टू ए, और उससे बात करती है, टॉक टू ए, ठीक है, टॉक टू हिम। एंड उसके बाद, बात करने के बाद, कुछ देर बाद, हर ओन अपनी इच्छा से वो वेंट टू मार्केट, एंड ए केम ही देयर, एंड सावित्री ओपन द डोर ऑफ कार एंड सिट इन इट। ठीक है, तो ए उधर आता है कार लेकर, सावित्री अपने आप ही दरवाजा खोलती है कार का और उसमें बैठकर चली जाती है। एंड ए टेक हर, और ए क्या करता है, उसको ले जाता है, वेंट अप टू दैट, ठीक है, तो लेस देन 18 ईयर है हमारी सावित्री, ठीक है, और ठीक है, तो उसके साथ चली जाती है और मैरिज कर लेती है आफ्टर 45 डेज। ठीक है, देन दे वर अरेस्टेड, सावित्री आउट, ठीक है, तो उसके साथ मैरिज कर लेती है आफ्टर 45 डेज, ये अरेस्ट हो जाती है, अरेस्ट हो जाता है वो जो एक्यूज्ड है ए।
अब इसमें हमको ये डिसाइड करना है वेदर इट इज किडनैपिंग और नॉट, ठीक है। तो बाय लुकिंग द फैक्ट्स, 18 ईयर से नीचे की है हमारी। ओके, अब हमको दो चीज और प्रूफ करनी है कि या तो टेक्स और एंटाइसिस, अगर इन चीज ये इन दोनों चीज में से अगर एक भी प्रूफ हो जाती है देन इट इज अ केस ऑफ किडनैपिंग। अब इन दिस केस सावित्री अंकल के घर छोड़ के आता है, स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड करता है उसको, ना तो उसको वो फोन कॉल करेगी और ना ही घर से बाहर जाएगी छोड़कर घर को। देन अब इन दिस सिचुएशन इफ सावित्री मेक्स ए फोन कॉल और गोज आउट साइड द होम, देन सी वुड बी आउट ऑफ कीपिंग ऑफ द गार्जियनशिप, गार्जियनशिप से बाहर होगी क्योंकि वो एक्सपेक्टेड नहीं है उसके फादर से कि भाई वो बाहर जा सकती है कि नहीं जा सकती, या फिर फोन कर रही होगी किसी को, तो फिर कहीं बाहर गई होगी क्योंकि दैट इज नॉट ऑथराइज, ठीक है ना, उससे के फादर द्वारा एक्सपेक्टेड है। आउट ऑफ कीपिंग हो गई वो उससे जैसे घर से बाहर निकलती है। तो व्हेन द सावित्री गोज आउट ऑफ द होम ऑफ हिज अंकल देन सी इज आउट ऑफ द कीपिंग ऑफ द हाउस एंड सी हैव डन बाय इट्स ओन, और जब वो खुद अपने आप से करती है उस चीज को देन इट मीन्स दैट सी अबेंडेंस द गार्जियनशिप ऑफ द पेरेंट्स, ठीक है। तो ये माना जाएगा कि उसने खुद गार्जियनशिप अबेंडन की है किसकी, पेरेंट्स की। ओके, दैट इज द सिचुएशन। अगर सिचुएशन इस तरह की होती है, उसने अंकल के यहाँ जाने के लिए परमिशन दी है रहने के लिए, तो उधर से इम्प्लाइड परमिशन भी है कि मार्केट में जाएगी, कुछ ले सकती है, ये कर सकती है, फोन कॉल कर सकती है, देन सी वुड बी कंसिडर दैट सी इज इन कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियनशिप, ये वाली कंडीशन हो जाती है। Then she is not considered to be out of keeping of lawful guardianship, ठीक है। But the situation is here is totally different, ठीक है। अब उस सिचुएशन को मान के चलते हैं कि उसको मार्केट में जाने का अलाउड है और बाकी सब ठीक है, तो वो मार्केट में गई उधर से, तो माना जाएगा सी इज इन द कीपिंग ऑफ लॉफुल गार्जियनशिप, और वो उधर जाता है ए और गाड़ी में उसको बैठा लेता है, ठीक है, और उसको ले जाता है। तो बैठने तक ठीक है, ओके। बट देन ऑल्सो वी सी कि कार में वो अपनी मर्जी से बैठी है या फिर जबरदस्ती बैठाई गई है, अपनी मर्जी से बैठी है विदाउट एंटाइसमेंट, देन इट मीन्स दैट सी अबेंडेंट द गार्जियनशिप, ठीक है, देन ऑल्सो, ठीक है। तो टेक्स का केस तो इसमें नहीं बनेगा बिकॉज वो स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड था एक्सप्रेसली, उसको ना तो कॉल करेगी ना बाहर जाएगी, तो टेक्स का केस तो इसमें नहीं बनेगा। अब नाउ लेट्स सी वेदर सी इज एंटाइस्ड और नॉट। अब देखते हैं हम कि वेदर द फैक्ट्स एंड आर गिवन इन द केस कि देयर इट इज प्रूव्ड सफिशियंटली बाय द गिवन फैक्ट्स। अब गिवन फैक्ट्स में ये तो प्रूफ हो रहा है कि वो उससे बात किया करती थी, बट व्हाट सी टॉक्स विद ए डज नॉट प्रूव। अब यही प्रूव नहीं हुआ कि उससे क्या बात करती थी, देन इट इज इम्पॉसिबल टू प्रूव वेदर ए एंटाइसिस सावित्री और नॉट, ठीक है। अब उसने फोन किया, उसको खुद बुलाया, खुद बैठी, उसके बाद जाती है, तो एंटाइसमेंट का केस भी इसमें नहीं बनता। सो ए वुड नॉट बी लाइबल फॉर द किडनेपिंग इन दिस केस, सिंस द गर्ल हैड हर सेल्फ गोन आउट ऑफ द अंकल्स हाउस, इट वुड अमाउंट टू हर दैट इट वुड अमाउंट टू हर हैविंग एबेंडेंट द गार्जियनशिप, ठीक है। तो ये माना जाएगा उसने अब त्याग दिया उसकी गार्जियनशिप ऑन हर ओन, अपनी मर्जी से। एंड वेन द एक्यूज टुक हर फ्रॉम द मार्केट ही डिड नॉट टेक हर आउट ऑफ द लॉफुल गार्जियनशिप, तो उसने लॉफुल गार्जियनशिप से नहीं लिया, तो टैक्स का केस नहीं बनेगा। दस द ओनली वे द एक्यूज कैन बी हेल्ड लाइबल इज बाई प्रूविंग एंटाइसमेंट, खाली एंटाइसमेंट प्रूव करते ही लाइबल। द मेयर फैक्ट दैट द विक्टिम यूज टू टॉक और कन्वर्स कन्वर्जेशन, विक्टिम यूज हैव कन्वर्जेशन विद द एक्यूज और टॉकिंग विद द एक्यूज एंड देयर वॉज अ टेलीफोन कन्वर्जेशन डज नॉट गो ऑन टू प्रूव एंटाइसमेंट। एंटाइसमेंट मीन्स टू ल्योर ए पर्सन एंड फॉर दैट डिस्टिंक्ट एविडेंस आर रिक्वायर्ड टू प्रूव विच इज नॉट देयर
in the present case. The phone call was made by the victim to accused and not vice versa. ठीक है, तो accused द्वारा नहीं किया गया था phone call, victim द्वारा किया गया था. Accused द्वारा किया गया होता, then it could be presumed that कि भाई luring वगैरह हुई होगी, कि उसी दौरान उसने तभी phone किया, उसके बाद ही वो निकल कर आती है, तभी वो बैठता है. Okay, made by the victim to accused and not vice versa, and it is not known as to what was the exact conversation between the two. ठीक है, तो ये कुछ पता नहीं पड़ा कि उनके बीच में क्या कन्वर्जेशन हुआ. ठीक है, तो अब बात करी दोनों ने क्या कन्वर्जेशन, अगर प्रैक्टिकली और रियली रियल सिचुएशन में, हालांकि उसने अगर ल्यूर दिया भी होगा कि भाई तुम घर छोड़ के आ जाओ, मैं तुमको लेने आ रहा हूँ, पर वो प्रूफ तो करना पड़ेगा कि सब तक. अब फोन कॉल किया किसने, विक्टिम ने किया, एक्यूज ने नहीं किया. ठीक है, अब क्या बात हुई, ये प्रूफ नहीं हो पाया, तो कोर्ट कैसे प्रिजम्पशन करेगी कि जो ल्योरमेंट हुई है कि नहीं हुई. हो सकता है ये बात हुई हो कि तुम मेरे से एक बार मिलने आ जाओ. ठीक है, अब वो आ गया होगा मिलने और वो गाड़ी में बैठ के और उसको कराओ कि भाई चलो मेरे साथ चलो, तो दैट काइंड ऑफ सिचुएशन मे बी देयर. ठीक है, इट इज प्रोबेबल दैट द गर्ल मे हैव लेफ्ट हर ओन हर अंकल्स होम ऑन हर ओन. ठीक है, खुद ही छोड़ के गई है, एंड मे हैव इंसिस्टेड अपॉन एक्यूज टू कम टू मार्केट. खुद ही ने बोला वो कि मार्केट में आओ. इन द एब्सेंस ऑफ एनी एविडेंस टू प्रूव एंटाइसमेंट, किडनैपिंग इज नॉट प्रूव्ड एंड accused acquitted of said charge. तो इस केस में accused हमारा acquit हो गया इस चार्ज से. Now let's see another case. This TD Vadagama versus State of Gujarat 1973 Supreme Court का केस है. Facts देख लेते हैं इस केस में. A एक employer होता है, F employee होता है, उसके यहाँ पर काम करता है employer के, और FD एक daughter होती है F की, वाइफ होती है W F की. तो इसमें क्या होता है, ये अक्सर आया जा करता है किसके यहाँ, F के यहाँ, और FD को गिफ्ट्स लाकर देता है. FD इज ए माइनर. ठीक है, दीज आर द फैक्ट्स. उसको गिफ्ट लाकर देता है. एक दिन क्या करता है, ये ऑफन गोज टू F हाउस एंड ब्रिंग गिफ्ट फॉर FD. वन डे ये टुक F W एंड FD आउटिंग हेयर. ठीक है, तो आउटिंग पे ले जाता है, बाहर जाने का प्लान बनाते हैं कि भाई बाहर घूमकर आते हैं, इनको सबको घुमाने के लिए ले जाता है. और जब रात के समय जब आउटिंग पे जाते हैं, तो रात के समय जब देख ए और एफडी को डब्ल्यू कंप्रोमाइजिंग पोजीशन में पाती है. ठीक है, कंप्रोमाइजिंग स्टेज में सेक्सुअल एक्ट करते हुए उनको पाती है. ठीक है, तो उसके बाद जब वापस आ जाते हैं, तो एफ क्या करता है, प्रोहिबिट करता है टू मीट ए टू एफडी. बट फिर भी उसके बाद भी वो क्या करता है, ए गिफ्ट्स वगैरह लाता है, ए ब्रॉड गिफ्ट्स टू एफडी. ठीक है, एफडी के लिए. और एक दिन एफडी लेफ्ट होम, घर छोड़कर चली जाती है और गो विद ए के घर पर पहुंच जाती है. ठीक है, गो टू होम ऑफ ए. अब पुलिस केम टू फाइंड, अब वो रिपोर्ट वगैरह होती है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है. ठीक है, तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है, तो उसको नहीं मिलती. तो बाद में जब वो लड़की मिलती है एफडी उसको, तो वो स्टेटमेंट देती है कि जब पुलिस आती है तो वो उसको गाड़ी की डिग्गी में छुपा के रख देता है, और जब चली जाती है, जब उसके बाद भी उसके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स किया जाता है. ठीक है, तो ये स्टेटमेंट पुलिस को देती है. तो इस केस में देखना हमको वेदर द किडनैपिंग इज डन और नॉट. अभी 18 ईयर्स एज है, कम है. ठीक है, अब एंड अब दो चीज़ देखनी है, या तो टेक्स या लेके जाता है, या फिर एंटाइसमेंट. अब लेकर तो वो जाता नहीं है, वो डायरेक्ट उसके घर पहुंचती है. अब ये देखनी है कि वेदर द एलिमेंट्स ऑफ एंटाइसमेंट्स आर फुलफिल्ड और सफिशियंट दैट सी गॉट एंटाइस्ड. ठीक है, वो चीज़ देखनी है हमको एंटाइसमेंट की. अब
इस केस में कोर्ट व्हाट हेल्ड के द एक्ट ऑफ सेक्सुअल एक्ट दैट इज सेक्सुअल एक्ट किसी माइनर के साथ करना इटसेल्फ कंसीडर टू बी एन दैट द एंटाइसमेंट itself considered to be the element of the enticement that is sufficient for the enticement for a minor ठीक है तो इसको sufficient माना जाएगा और luring के लिए sufficient माना जाएगा तो that's why he held liable for the kidnapping okay because the case is not one of taking का तो है नहीं उसको लेके नहीं गया the minor rather it is a case of enticement having the sexual act ठीक है एंटाइसमेंट का हैविंग द सेक्सुअल एक्ट विद हर एंड आल्सो गिविंग हर द गिफ्ट्स और गिफ्ट भी दिए थे उसने उसको इज सफिशिएंट इनफ एन एक्ट ऑफ एंटाइसमेंट एंड हेंस द एक्यूज्ड विल बी लायबल ठीक है अब अगर दैट वाज नॉट द सिचुएशन देन इट वुड नॉट बी केस ऑफ किडनैपिंग तो आपको हमेशा एक बात ध्यान रखना है कि जब अबेंडन कर देता है कोई माइनर या फिर वो अनसाउंड वगैरह कोई अपनी गार्जियनशिप को पेरेंट्स की गार्जियनशिप को अबेंडन कर देता है देन इट इज नॉट एन किडनैपिंग बट मे एब्डक्शन जरूर हो सकता है पर किडनैपिंग नहीं होगा ठीक है अगर ल्यूरिंग वगैरह नहीं हुई है ठीक है तो अदर एग्जाम्पल देखते हैं हम जैसे कोई बच्चा लॉस हो जाता है मेले वगैरह में देन वेदर इट वुड बी कंसिडर दैट it is out of keeping of the guardianship it may be it is not of out of keeping of the guardianship it is not considered to be out of keeping of guardianship why because wo kho gaya hai unki unko pata nahi hai guardians ko pata nahi hai ki bachcha kahan hai but na to usne abandon kiya hai apni guardianship child ne ki ye nahi chahta ki wo maa baap ko chhod ke jaye ना माँ बाप ये चाहते कि हम अपने बच्चे को छोड़ दें या फिर कुछ इस तरीके से वो बस ढूंढ रहे हैं उस बच्चे को वेयर एवर द चाइल्ड मे बी बट इट इज इन कंस्ट्रक्टिव गार्जियनशिप ऑफ द पेरेंट्स तो उधर अगर कोई व्यक्ति उसको ले जाता है बच्चे को देन इट वुड बी कंसिडर टू बी किडनैपिंग ठीक है लूजिंग ऑफ चाइल्ड इन मेला एंड गार्जियनशिप गार्जियंस आर सर्चिंग फॉर चाइल्ड एंड वन टेक द चाइल्ड he cannot take defense that the child is out of keeping since guardian searching for child he cannot take the defense because child is legal guardianship ठीक है child is of up to when the parents are searching for him ठीक है तो constructive guardianship इधर मानी जाएगी now let's see section 362 abduction whoever by force compels means force जबरदस्ती करता है कोई और ले जाता है ठीक है और by any deceitful means induces ठीक है या उसको धोखा देकर धोखे से induce करता है मतलब मजबूर कर देता है धोखे से ले आता है any person to go from any place ठीक है is said to abducted that person तो here also in this section there is no mens rea In kidnapping also there is no mens rea or इसमें भी कोई mens rea नहीं है What is the actus reus in this? Any person to go from any place. That is the we are moving a person from one place to from any person to go from any place. ठीक है उस जगह से किसी और व्यक्ति को हम ले जाना That is the actus reus. Is said to be abducted that person and another thing to be remember in this 362 is there is no age factor given in 362 abduction so we can say that abduction could be of any person that is of unsound minor or any major person okay to kisi bhi vyakti ka abduction ho sakta hai agar kisi minor ko lawful custody mein se hum leke jate hain then it would be amount to kidnapping and plus it would also in this section also that is abduction so let's see 362 section 362 talks about the abduction isme koi mens rea nahi hai actus reus is go from one place to another theek hai other usko move kara dete hain theek hai here it is not age factor koi age factor nahi hai isme
ठीक है, induces by deceit, फरेब से, या फिर compel by force, इन दो चीजों से उसका movement होता है, ठीक है, compel by force, तो ये तो clear दिख जाएगा, inducement by deceit, जब इसका example देख लेते हैं, जैसे किसी एक व्यक्ति को मैंने बोला कि भाई तुम्हारे पिताजी बुला रहे हैं और वो किसी जगह पर हैं, जैसे मॉल में हैं और वो तुम्हारे पिताजी उधर बुला रहे हैं, या फिर हॉस्पिटल में एडमिट है, उनको उनका एक्सीडेंट हो गया, तो मैंने बाय फोर्स तो नहीं किया इधर, इंड्यूसेस हिम बाय डिसीट, फरेब से उसको झूठ बोलकर हॉस्पिटल में ले गया, देन इट वुड बी अबडक्शन अंडर 362, ठीक है, या फिर तुम्हारे पिताजी को किसी ने पकड़ रखा है इस जगह पर और उधर चले जाओ तुम, तो उधर एबडक्शन हो गया, ठीक है, तो इस कंडीशंस में इस तरीके से इट कुड बी एबडक्शन, सो वी कैन से दैट एबडक्शन पर से इज नॉट एन ऑफेंस, अपने आप में ऑफेंस नहीं है किसी को ले जाना या फिर एबडक्ट करना, इफ एबडक्शन इज डन फॉर एनी ऑफ द पर्पज ऑफ सब्सिक्वेंट सेक्शन में जो दे रखे हैं, इस उस किसी पर्पज के लिए अगर एबडक्शन किया गया then it would be an offense, तब उसके लिए वो offense, तब offense माना जाएगा abduction, otherwise per se it is not an offense, abduction is not offense, जैसे कि other ये जो subsequent section है उसमें दे रखा है किसी को शादी के लिए जबरदस्ती ले जाना, ठीक है, that would be an offense, किसी को wrongful confinement के लिए, किसी को murder के लिए, या फिर किसी other offense के लिए That is given, या फिर किसी को abduct कर रही हूँ पैसे वसूलने के लिए, ठीक है, तो फॉर अलग अलग सेक्शंस दे रखे हैं, फॉर दैट पर्पज इट वुड बी एन ऑफेंस, ठीक है, सो वी कैन से दैट abduction as defined in 362 per se does not amount to offense, as abduction per se is not declared to be an offense, however if abduction is done for any of the purpose is mentioned in subsequent section that is 64 364 365 366 364 a 367, then such a abduction is punishable and will amount to an offense, so agar abduction jo mentioned hai hamare subsequent sections mein usi ke liye jaise ye sections hai aur inke alawa jo etc other sections hai tabhi offense hoga, otherwise no it would not be offense. Now let's move to the other topic that is criminal use of force. Okay, so जो other related section है abduction से उसके जो subsequent section हैं या फिर kidnapping है, तो मैंने जो applied major part है means related वो मैंने करा दिया है, बाकी का bare act reading है, simple bare act reading है, उसमें से differences देख लेना एक दूसरे section से, what are the elements, उनकी सजा क्या होगी, that work to be done by you yourself. ठीक है, नाउ लेट सी क्रिमिनल यूज ऑफ फोर्स, ठीक है, तो ये है सेक्शन 350 में क्रिमिनल यूज ऑफ फोर्स दिया गया है, फिर उसके बाद 351 पढ़ेंगे हम, असॉल्ट दिया गया है, फॉर बिफोर रीडिंग 350 वी हैव टू स्टडी 349, दैट इज फोर्स, व्हाट इज फोर्स, बिफोर स्टडिंग सेक्शन 349 लेट्स नो द व्हाट इज द जिस्ट ऑफ द सेक्शन 349, व्हाट इज मीन बाय फोर्स, ठीक है, तो बेसिकली इसमें क्या क्या एलिमेंट्स हैं वो देख लेते हैं, ये बी कॉजेज टू मूव चेंज हिज मोशन और स्टॉप टू मूव, ठीक है, ए कोई व्यक्ति है यहाँ पर खड़ा है और बी है, ठीक है, बी या तो कॉज टू मूव ए, ठीक है, किसी कारण से मूव करा देता है एक को, या फिर ए चल रहा है उसके मोशन, ठीक है, एक पर्टिकुलर मोशन में चल रहा है, जैसे 2 किलोमीटर प्रति, ठीक है, मिनट की या सेकंड की स्पीड से चल रहा है, तो उसको मोशन को चेंज करा देता है, 1 किलोमीटर का कर देता है या 3 किलोमीटर का कर देता है, ठीक है, वेरी कर देता है, ठीक है, तो चेंजेस हिज मोशन, या तो स्लो कर देता है उसको, फास्ट कर देता है, या फिर रोक ही देता है उसको, चलने से रोक ही रोक देता है, देन इट वुड बी सेड दैट बी हैज यूज फोर्स अगेंस्ट ए, ठीक है, तो कहा जाएगा बी ने ए के खिलाफ फोर्स यूज किया है, या फिर अदर सिचुएशन क्या है, बी इस यहां तो डायरेक्ट किया उसने अपने अपने आप से, ठीक है, बी ऑब्जेक्ट को, कोई ऑब्जेक्ट है
जो टच है कर रहा है किसको, ड्रेस ऑफ ए या कैरिंग समथिंग विच ए कैरीज, ठीक है। तो कोई ऑब्जेक्ट बी का, बी किसी ऑब्जेक्ट से टच करता है किसकी ड्रेस को, ए की ड्रेस को, ठीक है। और या फिर कोई ऐसा ऐसी चीज कैरी कर रहा है जिसको, ए कैरी कर रहा है उसको टच करता है किसी ऑब्जेक्ट से, जैसे ब्रीफकेस वगैरह है उसको टच करता है, ठीक है। तो कहा जाएगा कि बी ने फोर्स यूज किया अगेंस्ट ए। तो ये दो चीज हो गई फर्स्ट सेकंड। या फिर बी कॉजेज टू मूव एनी ऑब्जेक्ट, ठीक है, मूवमेंट इन समथिंग विच अफेक्ट्स द सेंस ऑफ फीलिंग ऑफ ए। तो कोई सेंसेशन क्रिएट कर देता है ए के अंदर किसी, किस चीज की वजह से, ऑब्जेक्ट के मूवमेंट से, ठीक है। जैसा कि पानी पड़ा है यहाँ पे या कीचड़ है यहाँ पे, ए बी खड़ा है, ए क्या करता है पत्थर मारता है इधर, तो वो कीचड़ इसके ऊपर चली जाती है, तो सेंसेशन हो गया इसके। या फिर ये ठंडे पानी से नहा रहा है, गर्मियों का टाइम है, उसमें गर्म पानी मिला देता है, तो सेंसेशन हो गया इसकी बॉडी पे। देन इट विल सेट फोर्स यूज्ड अगेंस्ट हिम। या सर्दियों में गर्म पानी से नहा रहा है, उसमें बर्फ डाल दी, तो इसके सेंसेशन को मूवमेंट सेंसेशन हो गया इसके फीलिंग में, तो इसके खिलाफ फोर्स यूज हो गया, तो ये सेंसेशन का मीनिंग हो गया, ठीक है। यहाँ डायरेक्ट मूवमेंट को चेंज कर देता है, जैसे कि किसी व्यक्ति को क्या कहते हैं बॉडीली फोर्स से धक्का मार दिया उसको, या फिर उसको पकड़ कर रोक दिया, ठीक है। तो इस तरीके से इधर किसी ऑब्जेक्ट से, ठीक है, तो इस कंडीशन में डायरेक्ट उसको फोर्स हुआ, इसमें ना तो इसके किसी बॉडी पार्ट पर, ठीक है। तो फर्स्ट में तो उसको में डायरेक्ट फोर्स यूज हुआ, सेकंड में उसके पास जो ऑब्जेक्ट था उसके ऊपर फोर्स हुआ, तब भी फोर्स माना जाएगा। व्हाई? बिकॉज इट टचेस द बॉडी, बॉडी को टच कर रहा है, जैसे ड्रेस टच कर रही है, या फिर ब्रीफ केस है वो कैरी करके ले जा रहा है, तो वो दैट ऑल्सो टच बॉडी, तब भी फोर्स माना जाएगा। थर्ड वाली में ना तो उसने डायरेक्ट बॉडी पर उसके पे फोर्स यूज किया, ना उसके ऑब्जेक्ट जो कैरी कर रहा है उसको टच कर रहा है उसको भी फोर्स नहीं किया, बट उसके सेंसेशन को जो फीलिंग है उसके सेंसेशन उसको मूवमेंट उसकी वजह से मूवमेंट करा दिया, ठीक है। ड्यू टू द मूवमेंट इन समथिंग उसकी अफेक्ट हुआ, व्हाट अफेक्टेड सेंसेशन इन फीलिंग, तब देन आल्सो इट वुड बी फोर्स और यूजिंग ऑफ द फोर्स अगेंस्ट ए बाई एग्जाम्पल, जैसे थ्रो ए स्टोन इन मड water and that mud of water touches A's body, that is sensation of A's body to get affected, ठीक है, mixing of water hot or cold in the bathtub. Now let's study section 349. A person is said to use to force to another if he causes motion. या तो motion कर दिया उसमें, change कर दिया motion, change of motion, ठीक है, या तो motion कर दिया वो rest में, तो motion कर दिया उसका, या change of motion, कोई धीरे चल रहा है तेज कर दिया उसमें धक्का मार के, या तेज चल रहा है तो उसको धीरे कर दिया खींच कर, ठीक है, और सीजेशन ऑफ मोशन, ओके। तो कोई रेस्ट में या तो उसका मोशन कर दो, कोई मोशन में है या तो उसकी स्पीड बढ़ा दो या कम कर दो, या उसका डायरेक्शन चेंज कर दो, कम भी नहीं की या ज़्यादा भी नहीं की, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रहा है उसकी डायरेक्शन चेंज कर दी, तब ऑल्सो चेंज ऑफ मोशन, ठीक है, और सीजेस ऑफ मोशन। या फिर कोई मोशन में है पर्टिकुलर और उसको एकदम रोक दिया, देन टू दैट अदर, ठीक है, अदर मतलब दूसरे व्यक्ति को, ठीक है, देन इट वुड बी सेड द फोर्स इज यूज्ड अगेंस्ट हिम। और इफ ही कॉजेज एनी सब्सटेंस सच मोशन और चेंज ऑफ मोशन और सीजेशन ऑफ मोशन एज ब्रिंग दैट सब्सटेंस इनटू कांटेक्ट विद एनी पार्ट ऑफ दैट अदर्स बॉडी, ओके। तो ये फर्स्ट वाला पार्ट है, ये तो डायरेक्ट फिजिकली एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति कर रहा है। और इफ ही कॉजेज एनी सब्सटेंस, अब इधर सब्सटेंस के थ्रू कर रहा है वो हमारा, यहाँ तो डायरेक्ट कर रहा है, ठीक है, फिजिकली। और इफ ही कॉजेज एनी सब्सटेंस सच मोशन और चेंज ऑफ मोशन और सीजेशन ऑफ मोशन एज ब्रिंग्स दैट सब्सटेंस इनटू कांटेक्ट विद एनी पार्ट ऑफ अदर्स बॉडी, ठीक है, या फिर किसी ऐसे सब्सटेंस से
कोई सब्सटेंस है जिसमें वो मोशन क्रिएट करता है, या चेंज ऑफ, कोई सब्सटेंस चल रहा है उसका चेंज ऑफ मोशन कर देता है, या फिर किसी चीज को रोक देता है, एज ब्रिंग दैट सब्सटेंस इनटू कांटेक्ट विद एनी पार्ट ऑफ अदर्स बॉडी, ठीक है, जिससे कि वो दूसरे की बॉडी से कॉन्टेक्ट में आ जाए तब भी उसको फोर्स माना जाएगा। अब इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो इसका एग्जाम्पल मान लेते हैं कि कोई सब्सटेंस है, बैलगाड़ी जा रही है, ठीक है, अब उसके पीछे कोई व्यक्ति जा रहा है, या साइड में कोई व्यक्ति जा रहा है, या फिर ये समझ लो दो गाड़ी जा रही है, ओके, अब दो कार जा रही है, एक की कार है, एक है और बी की कार अदर दूसरी वाली कार है, ठीक है, तो और इफ ही कॉजेज एनी सब्सटेंस सच मोशन, ठीक है। अब पहली सिचुएशन देखते हैं कि बी की कार जा रही है और ए की कार खड़ी थी, अब बी की कार को देखकर ए अपनी कार को मोशन मिलाता है और उसमें साइड में टक्कर मार देता है, ठीक है, या फिर बी पैदल चल रहा है, ए बाइक पर है और जैसे ही बी को जाते हुए देखता है उसको टक्कर मार देता है बाइक से, उसके हैंडल वगैरह से, ठीक है, तो मोशन If he causes any substance such motion, तो बाइक को मोशन में किया और changes the motion, ठीक है, या फिर उसका पीछा कर रहा है फिर उसके बाद change कर दिया motion, और cessation of motion as bring that substance into contact with any part of other's body, जिससे कि उसकी body पे छ गई, तो अब उसने टक्कर मार दी साइड से उसकी body को हो गया, और with anything which other is bearing or carrying, या फिर उसके हाथ में ब्रीफ केस है, या फिर उसके हाथ में साइकिल है, या साइकिल ले जा रहा है उसको कैरी कर रहा है, ठीक है, तो उसमें टक्कर मार दी, देन इट इज इन दिस सिचुएशन, और चेंजेस ऑफ मोशन, साइकिल में पीछे से टक्कर मार दी तो उसको, ठीक है, या फिर अपनी स्पीड बढ़ाकर तब मार दी, ठीक है, चेंजेस ऑफ मोशन, या सीजेशन ऑफ मोशन, वो आगे चल रहा है और एकदम ब्रेक मार दी वो पीछे है, तो उसने टक्कर उन दोनों की टक्कर हो गई पीछे से, ठीक है, जो बी है वो पीछे था उसके और ए ने एकदम ब्रेक मारी जानबूझकर और टक्कर हो गई और उसको रोक दिया, देन इट वुड बी कंसीडर्ड दैट इट इज फोर्स इज यूज्ड अगेंस्ट हिम, या फिर उसकी किसी पहनी हुई चीज, कोई कुर्ता वगैरह उसने कुछ हिल जा दिया तो उससे, या फिर बैग वैग ले जा रहा उसमें टक्कर मार दी, ठीक है, देन दैट वुड बी द सिचुएशन कि उसने फोर्स यूज किया, ये माना जाएगा। और थर्ड इज और विद एनीथिंग सो सिचुएटेड दैट सच कॉन्टैक्ट अफेक्ट्स दैट अदर सेंस ऑफ फीलिंग, ठीक है, थर्ड में वो एग्जांपल आ जाएगा जो पानी में पत्थर मारा था, जो उसके ऊपर कीचड़ उछलती है, ठीक है, विद एनीथिंग, ठीक है, किसी भी ऐसी चीज से Which that other is wearing or carrying, or with anything so situated that such contact affect the other sense of feeling, ठीक है, कीचड़ उछड़ी की या फिर पानी उछला और उसके कपड़ों पे, other is wearing, ठीक है, और with anything which that other is wearing or carrying, या फिर कोई सामान उस पे उछला, anything so situated that such contact affects the other sense of feeling, तो उसकी feeling को affect कर गया, provided that the person causing the motion or change of motion or cessation of motion causes that motion, change of motion or cessation of motion in one of three ways hereinafter described, पर ये जो causes of motion, cessation of motion or change of motion इन तीन तरीके से ही होना चाहिए, या तो अपनी body power से, जैसे किसी ने लाठी उठा के फेंक दी, पत्थर उठा के फेंक दिया, ठीक है, तो दैट इज हिज ओन बॉडीली पावर, किसी ने धक्का मार दिया, किसी ने पकड़ कर रोक लिया, बाय डिस्पोजिंग एनी सब्सटेंस इन सच ए मैनर दैट मोशन और चेंज ऑफ सीजेशन ऑफ मोशन टेक्स प्लेस, ओके, तो वो मोशन और या फिर चेंज ऑफ मोशन या फिर सीजेशन ऑफ मोशन टेक्स प्लेस विदाउट एनी फर्दर एक्ट ऑन हिज पार्ट or on the part of any other person. So second one is talking about the situation. Example ले लेते हैं, जैसे किसी के हाथ में लाठी है, उसने लाठी को घुमाया, टच नहीं किया, टच करता तो बॉडी पावर हो जाती है अपनी बॉडी पावर से, तो
वो फर्स्ट वाले में आ जाता, डिस्पोजिंग एनी सब्सटेंस इन सच ए मैनर दैट मोशन और चेंज और सीजेशन, ठीक है, तो घुमाया उसकी वजह से मोशन हो गया या फिर वो अपने मोशन को चेंज कर लेता है या फिर रुक जाता है, ठीक है, टेक्स प्लेस विदाउट एनी फर्दर एक्ट, और उसके बाद कोई एक्ट नहीं किया तब भी माना जाएगा दैट ही यूज्ड फोर्स अगेंस्ट अनदर पर्सन ऑन हिज पार्ट और ऑन द पार्ट ऑफ अनदर अदर पर्सन, ओके, तो कोई खाली लाठी घुमाई थी उसके बाद कोई फर्दर एक्ट नहीं किया था, ना तो उसके पार्ट पर, बॉडी पार्ट पर या फिर किसी अदर के बॉडी पार्ट पर, खाली लाठी घुमाने के एक्ट से मोशन हो गया या चेंज ऑफ मोशन या सीरीज ऑफ मोशन हो गया। नेक्स्ट इज बाय इंड्यूसिंग एनी एनिमल टू मूव टू चेंज इट्स मोशन और टू सीज टू मूव, तो इसमें वो एग्जांपल आएगा जैसे बैलगाड़ी में कोई व्यक्ति बैठा है तो बैलगाड़ी में के बैल में कोई डंडी मार दी या संटी मार दी तो उससे मूवमेंट हो गया बैलगाड़ी में, ठीक है, या फिर तेज भागने लगी, एक पर्टिकुलर स्पीड पे चल रही है तो तेज भागने लगी या फिर कुछ ऐसा कार्य कर दिया जिससे वो रुक गई, देन इट वुड बी फोर्स, यूजिंग ऑफ फोर्स दैट अगेंस्ट दैट पर्सन। सो बेसिकली द एलिमेंट्स टू बी रिमेम्बर इन दिस इज फर्स्ट कि या तो खुद के बॉडी पावर से या फिर किसी सब्सटेंस से, ठीक है, और थर्ड किसी इंड्यूसिंग बाई इंड्यूसिंग एनी एनिमल टू मूव, ठीक है, तो इन तीन चीज से क्या होना चाहिए हमारा, या तो मूवमेंट होना चाहिए, ठीक है, मोशन होना चाहिए, या उस मोशन में चेंज होना चाहिए, या फिर उस मोशन को रोक देना चाहिए, चेंज इन मोशन होना चाहिए, ठीक है, वो सीरीज ऑफ मोशन होना चाहिए, ठीक है, तो मोशन होगा या चेंज ऑफ मोशन होगा या सीरीज ऑफ मोशन होगा बाई हिज ओन बॉडी पावर से होगा या डिस्पोजिंग ऑफ एनी सब्सटेंस से होगा और या फिर इंड्यूसिंग एनी एनिमल टू मूव, ठीक है, तो इस तरीके से होगा, इन तीन तरीके से, इन तीन चीजें में तीन चीज होंगी, द थ्री एक्ट्स वुड टू बी अमाउंट टू बी डन बाय द थ्री बाय दीज थ्री थिंग्स बाय दीज थ्री वेज द थ्री एक्ट्स टू बी डन दैट इज मोशन चेंज इन मोशन और सीजेशन एंड दैट टू अप्लाइड डायरेक्टली either directly on to that person or to the any things that is wearing or carrying by that person or which affect the sensation of feeling, to ye three things affect karti hain by these three ways affect karti hain in three things ko, theek hai, in these three ways, theek hai, what three ways, डायरेक्ट यूज ऑफ फोर्स और वियरिंग या कैरिंग और चेंज दैट इज अफेक्ट द सेंस ऑफ फीलिंग सेंसेशन, इन थ्री थिंग्स को अफेक्ट करती हैं बाय वे ऑफ दिस थ्री थिंग्स और ये करती हैं मोशन चेंज और मोशन और सीजेशन, तो ये थ्री एंड थ्री नाइन थिंग्स हो गई, तो इनके रिलेशन की वजह से क्या होगा हमारा फोर्स होगा, ओके, so in simple words we can say that if a person uses his bodily power or by disposing of any substance or by inducing any animal means if a person using these three things for affecting the these three things what three things motion change of motion or cessation to cause these three things if a person uses these three things to cause these three things to affect a person itself or the things or to affect the person itself or to affect anything which is wearing or carrying by that person or the senses of that person, theek hai, then it would be called force used by against him or used by another person against him. So there is a relation between these three by the words by means by these three things for these three things motion change of motion or cessation on these three that is on person or on the thing anything which is wearing or carrying by that person or on
द सेंसेशन द फीलिंग ऑफ सेंसेस ऑफ फीलिंग ठीक है तो बाय फॉर एंड ऑन इज द रिलेशनशिप बिटवीन दीज थ्री थिंग्स ओके नाउ लेट सी सेक्शन 350 दैट इज क्रिमिनल फोर्स हूएवर इंटेंशनली यूजेस फोर्स टू एनी पर्सन विदाउट दैट पर्सन्स कंसेंट इन ऑर्डर टू कमिटिंग to the committing of any offense or intending by the use of such force to cause or knowing it to be likely that by the use of such force he will cause injury, fear or annoyance to the person to whom the force is used is said to use criminal force to that person, to that other. Okay. Other kon? Other person. Okay. So what is the means here in this section? The mens rea, there are two mens rea. Means there is joint mens rea. Who and what is the actus reus? Actus reus, first we will see what is the actus reus. Actus reus is whoever intentionally uses force to any person. So that is use of force. Okay. That is force is the actus reus. Use of force is the uses force. Use of force is the actus reus. ठीक है एंड व्हाट इज द मींस रिया हुएवर इंटेंशनली यूजेस फोर्स मींस फर्स्ट मींस रिया इज इंटेंशनली टू एनी पर्सन विदाउट द पर्सन कंसेंट इन ऑर्डर टू कमिटिंग एन ऑफेंस और इंटेंडिंग टू इंटेंडिंग बाय द यूज ऑफ सच फोर्स टू कॉजिंग सच फोर्स टू कॉज और नोइंग इट टू बी लाइकली दैट बाय यूज ऑफ सच फोर्स ठीक है और सेकंड मींस रिया इज knowledge and for what the force is used to cause injury fear or annoyance to that person to whom the force is used ठीक है तो कहा जाएगा कि criminal force use किया है उस दूसरे व्यक्ति के खिलाफ so here without the person concerned in order to committing an offense or intending again the word intending is used that is means to intending by the use of such force to cause ठीक है Or knowing it likely, that is another mens rea is knowing it likely that by the use of such force he will cause injury, fear or annoyance. That is the mens rea is for, the mens rea of intention or knowledge is for the injury, fear or annoyance. That the person doing the act, he is having the intention or having the knowledge that by his act if the another person will get an injury fear or annoyance to whom the force is used to the person to whom the force is used is said to use criminal force to that person to mana jayega criminal force use kiya hai okay there are certain illustration in this please study all of them read all the illustrations so here for 350 actus reus is use of criminal use of force theek hai use of force 249 what is force jo इसमें 349 में हमारा दे रखा दैट इज फोर्स एंड मींस रिया इज इंटेंशन विद इंटेंशन और नॉलेज ठीक है कॉजिंग फॉर कॉजिंग इंजरी फियर और अनोइंस ठीक है कोई भी एक्ट मींस रिया इज दैट एनी एक्ट व्हिच इज डन विद द इंटेंशन और नॉलेज फॉर कॉजिंग इंजरी फियर और अनोइंस तो इंटेंशन एंड नॉलेज इज द इंटेंशन और नॉलेज इज द मींस रिया एग्जाम्पल देख लेते हैं कि ए स्पिट्स अपॉन द फेस ऑफ बी ठीक है तो ये एक्ट क्या करेगा कॉज सेंसेशन टू द बॉडी ऑफ बी ठीक है अब अगर वो इंटेंशनली किया गया इंटेंशन टू यूज फोर्स देन इट वुड कॉज अनोइंस ठीक है अनोइंस करेगा ठीक है then it would be called that A has used the criminal force against B. Why? Because he intentionally spits on the face of B. Okay? So when he spits on the face of the other person, he affects the other sense of feeling. Here there is no need of motion, change of motion or cessation of motion. It directly affects the sense of feeling, spitting on the face of other person. Then it would be considered that the force is used against the other person. Now we would see the other element that it is done intentionally or whether it is done by the knowledge. If any of the element is present,
then it would be said that the criminal force is used against the other person. So here in this case, as he spits with the intention to annoy the B, so the criminal force used by A. But in the, let us see another example. A person is sitting in the bus and he spit out of the window of the bus, and a bike rider came beside the bus, and the spit fell on the rider's helmet, okay? Bike rider's helmet. Now here in this we see whether he is having the knowledge. भाई बाहर बस के बाहर थूक रहा किसी को तो नॉलेज होगी भाई कोई बाहर जाएगा तो उसको गिरेगा. ही इज द हैविंग द नॉलेज बट वेदर अब फोर्स यूज किया उसने फोर्स यूज किया ठीक है. वेदर ही यूज द फोर्स इंटेंशनली भाई एम करके इंटेंशनली टू एम दैट पर्सन ओनली नहीं ऐसा कुछ नहीं है. सो ही इज नॉट यूजिंग ही हैज नॉट यूज द क्रिमिनल फोर्स अगेंस्ट दैट बाइक राइडर ठीक है. तो वो नॉट अमाउंट टू क्रिमिनल फोर्स अगेंस्ट दैट बाइक राइडर. सो इन कंक्लूजन वी कैन से दैट व्हाट इज द एलिमेंट एक्टस रियस इज इंटेंशनली यूज ऑफ फोर्स ठीक है. इंटेंशनल यूज ऑफ फोर्स हो गया हमारा एक्टस रियस. अब मींस रिया क्या है हमारा व्हाट इज मींस रिया व्हेन द फोर्स इज यूज इंटेंशनली देन बाय यूजिंग ऑफ दैट फोर्स इंटेंशनली ही and the person using the force having the intention or knowledge that by use of such force he would injure or fear or annoy the other person. Now let's see illustrations. Z is sitting in a motor boat on a river. A unfastened the moorings and thus intentionally causes boat to drift down the stream. ठीक है. तो here किस part में लाया करेगा force के में हमारा second part में by disposing any substance in such a manner. The motion changes season. क्यों? क्योंकि भाई इस body की power directly तो हुआ नहीं है. Animal को किसी को किया नहीं है. तो second part में लाया कर जाएगा हमारा. A intentionally causes motion to Z and he does this by disposing substance in such a manner that the motion is produced without any other act of any person's part. ठीक है किसी और part पे act नहीं हुआ उसके. Another person act of another part. A has therefore intentionally used force to Z and if he has done so without Z consent. तो consent एक element है हमारा. इसमें देखो हमारा consent element है. Persons without the person's consent. तो उसकी consent के बिना किया हमारा. In order to committing an offense commit करने के लिए or intending or knowing in to be likely that this use of force will cause injury. या तो committing of offense directly, that is he intended to commit an offense. या फिर intending or knowing to likely that use of force will cause injury, fear or annoyance. ठीक है. तो यहाँ पे जो criminal force use हुआ है हमारा without person consent in order to committing an offense directly commit of an offense first element or second element intending by use of such force to cause injury, fear or annoyance and third element knowing it to be likely that by use of such force he will cause injury, fear or annoyance. ठीक है. तो ये तीन एलिमेंट्स हैं जिसके लिए हमारा क्रिमिनल फोर्स माना जाएगा. ठीक है. इंटेंशनली यूज किया है फोर्स को अगेंस्ट एनी पर्सन विदाउट उसके कंसेंट किया है इन ऑर्डर टू कमिट एनी ऑफेंस डायरेक्टली या फिर इंटेंडेड वाला ये सेकंड पार्ट और अदरवाइज नोइंग नॉलेज वाला थर्ड पार्ट. ठीक है. फियर और अनोइंस ए हैज यूज्ड द क्रिमिनल फोर्स टू जेड. ठीक है. सेम इन द सेम मैनर राइडिंग ए कैरेट तो ये थर्ड पार्ट में लाया कर जाएगा हमारा फोर्स के में बाय इंड्यूसिंग एनी एनिमल टू मूव. ठीक है. और अदर थिंग्स आर सेम बाय रीडिंग ए राइडिंग ए पेलिंग्विन ए इंटेंडेड टू रॉब जेड. तो यहाँ पे ये ठीक है सीज द पोल एंड स्टॉप पेलिंग हियर ए कॉज देयरफॉर यूज द फोर्स टू जेड एंड ही हैज एक्टेड इंटेंशनली विदाउट जेड कंसेंट. तो कंसेंट नहीं है यहाँ पे भी
इन ऑर्डर टू कमीशन एन ऑफेंस, तो इसके जो क्रिमिनल फोर्स के हमारे फर्स्ट पार्ट में लाया कर जाएगा पर्सन कंसेंट इन ऑर्डर टू कमिट एन ऑफेंस डायरेक्टली, तो क्रिमिनल फोर्स यूज किया उसने, ठीक है। अब ए इंटेंशनली पुशेस अगेंस्ट जेड इन द स्ट्रीट एंड हियर ए हैज हिज ओन बॉडीली पावर मूविंग, तो ये किस फोर्स के किस पार्ट से हमारा आएगा, फर्स्ट पार्ट से बाय हिज ओन बॉडीली पावर, ठीक है। Intent moved is he has therefore intentionally used force and if he done without that consent knowing be likely to he may thereby injure frighten or annoy that he used criminal force, ठीक है, तो माना जाएगा criminal force किया। A throws a stone intended knowing it to be likely that the stone will be thus to contact with Jed or with Jed's cloth or something carried by Jed or that it will strike water dash or water against Jed cloth something carried by Jed. Here if the throwing of stone produce the effect causing any substance to come into contact with Jed's cloth, A has used force to Jed and if he did so without Jed's consent intending thereby to injure, frighten, annoy, he has used criminal force. So without consent और इन चीजों के लिए किया है हमारा, तो माना जाएगा क्रिमिनल फोर्स, अदरवाइज इट इज फोर्स एंड फोर विच पार्ट ऑफ फोर्स इट वुड लाई इन दिस पार्ट और इफ ही कॉजेज एनी सब्सटेंट मोशन और चेंजेस मोशन सीजेशन मोशन, ठीक है, मोशन और इज ब्रिंग सब्सटेंस इनटू कांटेक्ट विद एनी पार्ट अदर्स बॉडी और विद एनीथिंग विच दैट अदर इज वेयरिंग और कैरिंग और विद एनीथिंग सिचुएटेड कॉन्टैक्ट अफेक्ट्स द अदर सेंस ऑफ फीलिंग, ओके, तो ये इस पार्ट में लाया कर जाएगा। अब ए इंटेंशनली पुल्स ए वुमेन्स वेल, हियर ए इंटेंशनली यूज़ फोर्स टू हर एंड इफ ही डज सो विदाउट द कंसेंट इंटेंडिंग और नोइंग इट लाइकली दैट ही मे देयरबाय इंजर फ्राइटन और एनोय हर ही हैज यूज्ड द क्रिमिनल फोर्स, तो ये वाला किस पार्ट में, ये फर्स्ट पार्ट में लाया कर जाएगा क्योंकि डायरेक्टली अफेक्ट कर रहा है उसके बॉडी को, ठीक है, विक्टिम को। और ये एग्जाम्पल जो पानी बॉइलिंग वाटर डालना या फिर ठंडा वाटर डालना इस डालना वो वाला मैंने बता दिया कि सेंसेशन को अफेक्ट करता है, इंटेंशनली बाय यूजिंग बॉडी पावर कॉज सच मोशन इन बॉइलिंग वाटर, सो बाय मिक्सिंग द हॉट वाटर ही डज व्हाट द एक्यूज्ड डज व्हाट इफ ही कॉजेज एनी सब्सटेंस सच मोशन और चेंज ऑफ मोशन, तो उसने मोशन किया उस वाटर में, ठीक है, तो इस वाले पार्ट में आ गया और ही कॉजेज एनी सब्सटेंस सच मोशन और चेंज ऑफ मोशन और सीजेशन ऑफ मोशन, ठीक है, मोशन किया उसमें एंड बाय दैट मोशन सच कॉन्टैक्ट अफेक्ट द सेंस ऑफ फीलिंग, ठीक है, उसके सेंस ऑफ फीलिंग को अफेक्ट कर रहा है, तो इधर यूज ऑफ फोर्स तो हो गया एंड नाउ दिस यूज ऑफ फोर्स इज डन विदाउट द कंसेंट ऑफ दैट पर्सन एंड टू एनॉय और फियर टू एनॉय और फियर और to injure him then it would be said that it is the criminal force is used against the other person. Now last one illustration, A entices dog Jed springs upon Jed, so without consent or uske hua fear or annoyance ke, then it would be said criminal force is used and which part of the force it would lie, it would lie in the third part, that is of animal, theek hai, animal ke wale part mein force use mani jayegi by inducing any animal to move. Now let's see section 351, that is assault. Whoever makes any gesture or any preparation intending or knowing it to be likely that such gesture or preparation will cause any person present to apprehend that he who makes that gesture or preparation is about to use criminal force to that person is said to commit as assault. Okay. Here what is the means here, it is intention or knowledge, okay, and what is actus reus, it is the last act, whoever makes what the last act done, he makes any gesture or any preparation, so actus reus is gesture or any preparation, okay, so what this section commonly says that ki koi vyakti koi gesture ya preparation karta hai तो वो एक्टस रियस हो गया विद इंटेंशन और या नॉलेज के साथ करता है दैट कि जो गेस्चर और प्रिपरेशन जो वो कर रहा है विल कॉज एनी पर्सन
प्रेजेंट टू एप्रीहेंड कि जो व्यक्ति प्रेजेंट है उसको यह ऐसा महसूस होगा दैट ही हु मेक्स द गेस्चर और प्रिपरेशन इज अबाउट टू यूज क्रिमिनल फोर्स. तो उसको ऐसा महसूस होगा कि जो व्यक्ति गेस्चर प्रिपरेशन कर रहा है कि वो क्रिमिनल फोर्स यूज कर सकता है, अबाउट टू यूज क्रिमिनल फोर्स यूज कर सकता है, अबाउट टू यूज क्रिमिनल फोर्स टू दैट पर्सन, उस व्यक्ति का जिसको महसूस हो रहा है इज सेड टू कमिट एन असॉल्ट. सो क्रिमिनल फोर्स इधर यूज नहीं की है बट उस व्यक्ति को जिसके तरफ वो गेस्चर और प्रिपरेशन कर रहा है उसको ऐसा लग रहा है क्रिमिनल फोर्स यूज कर सकता है. सो इट इज द वन स्टेप बिफोर द क्रिमिनल फोर्स. एक स्टेप पहला है क्रिमिनल फोर्स से, एक स्टेप पहला है जो असॉल्ट होता है. ठीक है, तो असॉल्ट में अगर एक स्टेप आगे फर्दर हो जाते हैं, कोई एक्ट हो जाता है, देन इट वुड बी क्रिमिनल फोर्स. सो हियर वी सी सेक्शन 351 एक्टस रियस इज गेस्चर और प्रिपरेशन. ठीक है, दो एंड मीन्स रिया इज इंटेंशन और नॉलेज दैट क्रिमिनल फोर्स इज अबाउट टू बी यूज. ठीक है, फॉर वॉट इंटेंशन नॉलेज किस चीज की होनी चाहिए कि क्रिमिनल फोर्स हमारी अबाउट टू बी यूज. तो असॉल्ट इज एन ऑफेंस विच इज डिग्री लेस देन क्रिमिनल यूज ऑफ फोर्स. तो एक स्टेप पहले होता है तो इस वजह से वन डिग्री लेसर. ठीक है, इट इज offense which is degree less than the criminal use of force and in process of criminal use of force if some gesture or preparation is made in such circumstances that the accused either intend or he has the knowledge that it is likely that the person present there would apprehend that he about to use criminal force against him. ठीक है, thus the assault should be an act which reasonably may cause an apprehension of criminal use of force. ठीक है, तो apprehension करता है वो criminal use of force का कि उसको अंदेशे में डालता है कि criminal use of force हो सकता है उसका. The test will be that of reasonable person as to whether a reasonable person doing that act in the same circumstances would have intent or would have known the likelihood of the said apprehension. What apprehension? Of use of force. ठीक है, इस apprehension का किसी reasonable व्यक्ति अगर उसकी जगह होगा तो उसको भी यही लगता है. अब जैसे ये नदी है 200 मीटर चौड़ी है, यमुना जी. ठीक है, तो इधर से कोई बड़ा पत्थर लेता है इतना बड़ा और कहता है मैं तुमको मार दूंगा, इस साइड खड़ा दूसरा व्यक्ति, तो क्या रीजनेबल व्यक्ति को लगेगा कि भाई जो उसने असॉल्ट किया है क्यों इतनी दूर फेंक ही नहीं पाएगा वो पत्थर. ठीक है, टेस्ट इज ऑफ रीजनेबल पर्सन. उसके हाथ में अगर राइफल है, ठीक है, और कहता मैं मार दूंगा, देन इट वुड बी ए असॉल्ट. ठीक है, गेस्चर और वर्ड्स के साथ. ठीक है, और अगर दरी उसके हाथ में देसी कट्टा है तो 300 मीटर की दूरी है. ठीक है, तो इतनी दूर तक वो फायर नहीं कर पाएगा रीजनेबल पर्सन. अदरवाइज अब इतनी दूर से कट्टा है कि नहीं वो दिखेगा नहीं, वो क्लियर नहीं है, तो देन इट मे बी अमाउंट टू असॉल्ट. ठीक है, ठीक है, इंटेंशन और नॉलेज ऑफ एक्यूज. ठीक है, एक्यूज की इंटेंशन या नॉलेज होनी चाहिए. ठीक है, तो वो देखा जाएगा किससे पता पड़ेगा इंटेंशन और नॉलेज, नेचर ऑफ फोर्स, किस तरीके का फोर्स था, डिस्टेंस क्या थी, फैक्टर डिपेंडिंग वो सर्कमस्टेंसेस पर डिपेंड करेगा हमारा. अब इसमें इलस्ट्रेशंस देख लेते हैं हम. A6 इज फिश्ड एट जेड इंटेंडिंग और नोइंग इट टू लाइकली दैट ही मे देयर बाय कॉज जेड टू बिलीव दैट ए इज अबाउट टू स्ट्राइक दैट ए कमिटेड एन असॉल्ट. अब उसने अपने मुट्ठी बना लिया, उसकी तरफ घुसा कर दिया, और इंटेंडिंग और नोइंग विद इंटेंशन एंड नोइंग या फिर नॉलेज के साथ कि वो कर सकता है, जेड बिलीव कर सकता है. ठीक है, कि ए मेरे को मार सकता है, जेड को ये विश्वास हो जाए तो माना जाएगा असॉल्ट किया. ए बिगिंस टू अनलूज द मजल ऑफ फ्रेसियस डॉग, कोई कुत्ता है कटकना, उसके क्या कहते हैं रस्सी को खोल रहा है. इंटेंडिंग और नोइंग इट टू बी लाइकली दैट ही मे देयर बाई कॉज दैट टू बिलीव दैट, और इस नॉलेज और इंटेंशन से करता है कि जिससे जेड को विश्वास हो जाए कि जेड बिलीव दैट इज अबाउट टू कॉज द डॉग टू अटैक की, कि ए इस वजह से खुल रहा है रस्सी को जिससे कुत्ता जेड को काटे, तो उसने माना जाएगा कि ए ने असॉल्ट किया जेड के ऊपर. ए टेक सबसे स्टिक एंड सेइंग टू जेड आई विल गिव यू ए बीटिंग हेयर दो द वर्ड्स यूज्ड बाय
A could in no case amount to an assault, and though the mere gesture unaccompanied by any other circumstance might not amount to an assault, the gesture explained by the words may amount to an assault. ठीक है, तो ये किसके लिए यूज हुआ है? हमारा एक्सप्लेनेशन के लिए. मेयर वर्ड्स टू नॉट अमाउंट टू एन असॉल्ट, कि खाली वर्ड्स हमारे असॉल्ट नहीं माने जाएंगे, बट द वर्ड्स विद चे पर्सन यूजेस मे गिव टू हिज गेस्चर और प्रिपरेशन सच ए मीनिंग एज मे मेक दोज गेस्चर एंड प्रिपरेशन अमाउंट टू एन असॉल्ट. बट अगर कोई गेस्चर और वो प्रिपरेशन कोई इस तरीके से एक्ट कर रहा है कोई व्यक्ति, और वर्ड्स उसको क्या कहते हैं, एक मीनिंग देते हैं, देन इट वुड बी अमाउंट क्या असॉल्ट हो, जो कि इस इलस्ट्रेशन में लिखा है. खाली स्टिक उठाने से असॉल्ट नहीं माना, वो सॉरी, खाली बोलने से कि मैं तुमको स्टिक से मारूंगा वो असॉल्ट नहीं माना जाएगा, उसके साथ वो स्टिक उठाता है तब वो असॉल्ट माना जाएगा. 352 में हमारा पनिशमेंट दिया है असॉल्ट ऑफ क्रिमिनल फोर्स के, डिस्क्रिप्शन फॉर अटेम्प्ट व्हिच मे एक्सटेंड टू 3 मंथ और फाइन मे एक्सटेंड टू 500 और विद बोथ. ठीक है, नाउ लेट्स सी सेक्शन 354. Assault or criminal force to woman with intent to outrage her modesty. In this we will see what is the meaning of outraging the modesty. Okay, outraging the modesty of woman. Whoever assault or use criminal force to any woman intending to outrage or knowing it to be likely that he will thereby outrage her modesty shall be punished with imprisonment of either description for a term which shall not be less than 1 year but which may extend to 5 years and shall also be liable to fine. Okay, what is the actus reus in this section? The actus reus in this section is assaults or use of criminal force. Actus reus is not the outraging the modesty of women. This is not the actus reus. Actus reus is assault or use of criminal force. ठीक है, तो जो actus reus हमारा assault और criminal use of force है वो किस intention या knowledge के साथ किया जाना चाहिए? Outraging the modesty of woman के intent लिए किया जाने, उस intention से या knowledge के साथ किया जाना चाहिए. Then it will be amount or fall under this section. ठीक है, तो actus reus तो हमारा assault हो गया, use of criminal force हो गया, और मीन्स रिया क्या हो गया? इंटेंशन या नॉलेज. सो हियर द एक्टस रियस इज असॉल्ट और क्रिमिनल फोर्स, यूज ऑफ क्रिमिनल फोर्स. दैट इज व्हाई वी हैव स्टडीड दीज बोथ थिंग्स बिफोर दिस सेक्शन. ठीक है, और असॉल्ट का आपको पता ही है, इट इज 1 degree लेसर देन द क्रिमिनल फोर्स. खाली प्रिपरेशन और गेस्चर विद वर्ड्स वगैरह ये असॉल्ट हो जाता है हमारा. ठीक है, क्रिमिनल फोर्स में हमारा एक्ट होना जरूरी है. क्रिमिनल फोर्स हमारा फोर्स से बनेगा, फोर्स में हमारा सीजेस मूव्स और सीजेस टू और चेंज इन मोशन, तो वो सारी चीज हमने देखी है. ओके, तो सो देयर इज इम्पोर्टेंट, दिस इज इम्पोर्टेंट टू डिफरेंशिएट दीज थ्री. व्हेन द फोर्स बिकम्स द क्रिमिनल फोर्स, फोर्स बिकम द क्रिमिनल फोर्स व्हेन इट इज डन विदाउट द कंसेंट एंड विद द इंटेंशन और नॉलेज. ठीक है, जो दे रखा उसे एनॉय करना और एंड एक्सेट्रा, वो 300 दे रखे. तो एट दैट टाइम द क्रिमिनल फोर्स चेंजेस इनटू क्रिमिनल फोर्स एंड व्हेन एनी एक्ट इज असॉल्ट, तो असॉल्ट कब होगा? ठीक है, दैट इज वी हैव टू डिफरेंशिएट व्हेन असॉल्ट बिकम्स द क्रिमिनल फोर्स. ठीक है, और व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द असॉल्ट एंड क्रिमिनल फोर्स? इट इज द 1 degree लेसर देन द डिग्री लेसर देन द क्रिमिनल फोर्स. So what we can say that for section 354, actus reus is assault or use of criminal force. Okay, not the outraging of modesty. Means reus is intention or knowledge. Okay, intention or knowledge for what? For outraging of the modesty. Okay, means reus our intention knowledge. Okay, simply saying the, so in this way we can say that simply saying the vulgar words not amount to section 354. Why? Because it saying the vulgar words, there is not or there is no presence of the elements of assault or criminal use of force. ठीक है, तो ये 354 में नहीं आएगा, simply saying the vulgar words. ठीक है, the actus reus for section 354 is actual commission of assault or criminal use of force against the woman.
mere words would not amount to 354, 354. There has to be a physical act in form of assault or criminal force, criminal use of force aimed at the woman. Okay. Now let's see what is the meaning of modesty of woman, outraging the modesty of woman. So jab hum baat karte hain kisi modesty, don't harm the modesty of a person, to modesty wahan pe insult hoti hai kisi ki dignity, self respect. But in section, with respect to section 354, when we are talking about the modesty of women, it is far more than that. It is talking about the modesty with the sexual part of the woman, which a woman wants that those sexual parts must be preserved, or that should be that parts must be remain with particular sanctity. ठीक है? तो वो other dignity जो use करते हैं हम, वो dignity इधर meaning नहीं है, not that dignity or not that self respect. That is here it means violation of sexual dignity of the woman, sexual dignity aimed at her sexual body part. ठीक है? Aimed at her sexual body part. So we can say that modesty of a woman in the context of section 354 is the sexual dignity of woman, that is her sexual sanctity. Every woman has a sense of sexual dignity, that is sense of conservation. Okay, sense of conservation of her sexual dignity, she would consider her sexual dignity to be inviolable. ठीक है, तो हर एक व्यक्ति औरत ये चाहती है कि उसकी सेक्सुअल डिग्निटी होती है वो इनवायलेबल हो, कोई इसको क्षति ना पहुंचाए. दैट इज इन नो सर्कमस्टेंसेस कैन एनीवन फिजिकली वायलेट हर सेक्सुअल डिग्निटी और कमिट एन एक्ट ऑफ एग्रेशन अपॉन हर सेक्सुअल बॉडी पार्ट्स. तो हर एक औरत ये चाहती है किसी भी सर्कमस्टेंसेस में कोई व्यक्ति वायलेट ना करे उसकी सेक्सुअल डिग्निटी को और कमिट करे ऐसा एक्ट जो एग्रेशन माना जाए अपॉन द सेक्सुअल बॉडी पार्ट, उसके बॉडी पार्ट पर, सेक्सुअल बॉडी पार्ट्स पर. ओके फ्रेंड्स, होप यू लाइक द लेक्चर. इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल कंटिन्यू सेक्शन 354 ओनली. थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस लेक्चर.